क्या आपने कभी बिना रीजन के जमाई ली है और सोचा है कि हम आखिर जमाई क्यों लेते हैं? जमाई लेने का रीजन सिर्फ नींद नहीं होती है। जब हम थकते हैं या बोरियत फील करते हैं तो हमारा ब्रेन ऑक्सीजन की कमी महसूस करता है। तब हम जमाई लेते हैं ताकि ज्यादा ऑक्सीजन लंग्स में जाए और ब्रेन फ्रेश हो जाए। इंटरेस्टिंग बात यह है कि जमाई कंटेजियस होती है। अगर आप किसी को जमाई लेते दिखते हो तो आप भी लेने लगते हो। ये एम्पैथी का साइन है। ऐसे ही शॉर्ट्स और इंटरेस्टिंग फैक्ट्स के लिए फॉलो करो और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करो। अगली बार जब जमाई आए तो याद रखना आपका ब्रेन फ्रेश हो रहा है।